वर्तमान सुधा पाखापाखि 150 जनकर मृत्यु घटिथिबा सूचना मिली। रिक्टर स्केल रे भूकंपर तीव्रता 7.1 थिला। भारतीय समय अनुसार राति प्राय 11:45 रे भूकंपर झटका अनुभूत होइथिला। एथिरे दोहली उठिथिला मेक्सिको सहर। शताधिक घर माटी रे मिसि जाइछि। घटनास्थल रे उद्धार कार्य जारी रहिछि। एबे भी भंगा घर तळे अनेक लोक चापी होई रहिछन्ति। तेणु मृत्यु संख्या आहुरी बढ़िबा आशंका रहिछि। 1985 मसीहारे होइथिबा विनाशकारी भूकंपर गतकाली 32तम वार्षिकी पालन करुथिले मेक्सिकोवासी। एही घटनारे सेतबळे हजारेरु अधिक लोक प्राण हराइथिले। तेबे पुणी वार्षिकी पालन दिन ही आउ एक भूकंप समस्तंकु चकित करि दैछि। Should be they are doing what they can to get ready for this massive storm. ¿Para dónde corres? Estamos en la esquina de Municipio Libre y Cuauhtémoc, en Santa Cruz Atoyac. El movimiento de los postes y los semáforos es muy evidente. Se ven algunos descargas eléctricas. No cesa.